प्रसाद किचन #सायरा में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले चाय। सिर्फ 4 ही चीज़ों से खांसी जुकाम और टॉन्सिल से राहत तो मिलेगी और साथ में चाय का टेस्ट भी 100 गुना बढ़ जाएगा और मज़ा ही आ जाएगा पीने में। इसी के साथ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करना तो भूलें ही ना। और थोड़ा सा ही तरीका चेंज कर लें तो पूरा ही बेनिफिट मिलेगा इन चीज़ों का। यहाँ पे मैंने 4 चीज़ें यूज़ की चाय को बनाने के लिए। देखते हैं ये चीज़ें क्या है और कैसे यूज़ किए ये भी देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने तुलसी के पत्ते ले लिए हैं, अदरक ले ली है, साथ में इलायची और लौंग भी ले ली है और साथ में थोड़े से सौंफ भी ले लिए हैं। 2 कप चाय बनाने के लिए मैंने 1.5 कप दूध ले लिया है। नॉर्मल उबला हुआ दूध ही है, कोई भी ले लीजिए, जो घर पे रखा वही ले लीजिए। और यहाँ पे मैंने आधा कप पानी ले लिया है। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से पीस लेंगे दस्ते में। इससे टेस्ट बढ़ जाता है अगर हम इस तरीके से चीज़ें चाय में डाल देंगे। और डालेंगे कम, ये भी ध्यान रखना पड़ता है, तो खुशबू याद नहीं आती है चाय में और पीने में मज़ा ही आ जाता है। और मिसालों का अलग ही खुशबू आती है अगर हम इसको इस तरीके से बनाएं। पानी को उबलने के लिए रख दिया, पानी को उबाल आने देंगे, उसके बाद ये हम मसाला ऐड कर देंगे जो हमने पीसा है और अच्छे से 1 से 2 मिनट तक उबाल लेंगे। पत्ते भी नहीं डालेंगे, कड़वापन आएगा। पहले इन मसालों को अच्छे से उबालेंगे 2 मिनट तक, फिर पत्ती ऐड करेंगे, चाय पत्ती ऐड करेंगे, जो भी आप यूज़ करते हो वही ऐड कर लीजिए। इसको 2 मिनट या ज़्यादा देर भी उबाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच ऐड कर दी है, बड़ा चम्मच चाय पत्ती का। और यहीं पे मैंने चीनी ऐड कर दी है 2 चम्मच। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर दीजिए। अगर हम चाय पत्ती को पहले डालते तो कड़वापन आएगा, इसलिए पहले हम मसालों को उबाल लेंगे और फिर दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ उबाल आ चुके हैं, कम से कम 2 मिनट तक तो ज़रूर उबालें। और मैंने दूध ऐड कर दिया, उबाल 2 मिनट तक उबालने के बाद हम दूध ऐड करने के बाद 2-3 उबाल आने पर ही बन जाएंगे हमारी चाय। इससे कलर भी अच्छा आता है, टेस्ट भी बढ़ता है और जो हमारे सर्दियों में फ़ायदेमंद भी होती है और इम्यूनिटी तो स्ट्रॉन्ग होती है। और सारी आयुर्वेदिक चीज़ें हैं जो मैंने ऐड की हैं। एक बार ये चाय बना ली तो बार बार बनाओगे, टेस्टी होती है और यमी भी होती है। यहाँ पे उबाल आ चुके हैं और यहाँ पे अब इसको हम छान लेंगे। कप में डालने के बाद थोड़ी सी पीसी हुई काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन कहीं नहीं पीते तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। काली मिर्च थोड़ी सी ऐड करने से टेस्ट और भी बढ़ जाता है। जब हम इसको छानें तो कप में ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ ऐड नहीं की, कभी कभी मैं भी ऐड करती हूँ काली मिर्च। जब हम कप में छान लेते हैं तभी ऐड करती हूँ थोड़ी सी, 1-1 चुटकी, वो भी पीसी हुई। तो यहाँ पे हमारी चाय तैयार है, यम्मी यम्मी और टेस्टी भी। तो इस यम्मी चाय का इन सर्दियों में आप ज़रूर बनाएं और पी के एंजॉय करें। और मुझे बताना कैसी बनी आपकी और आप कैसे बनाते हैं ये भी बताना कमेंट में। तो इसी के साथ फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ, न्यू आइडियाज़ के साथ, न्यू ट्रिक्स के साथ। जय साईं राम, जय साईं राम। जाते जाते लाइक शेयर करना ना भूलें।